आजा आ गया, लेट्स गो बेबी शार्क डू। अरे नहीं यार जी भैया, लेट्स गो वू। आ जाओ दोस्तों, शुरू से शुरू कर रहे हैं हम लोग, बिल्कुल एकदम जीरो से। हम लोग को पोर्टल यूज करके जाना है ब्रो, A to Z हम लोग जीरो से सीखने वाले हैं। विलेज लॉल भाई, वो सिटी प्रोजेक्ट देखना कितना कूल लग रहा है। जी भाई यार, काम तो किया है भाई हाई पिक्सल वालों ने, है ना। और फिर इस सर्वर को देखता हूँ ना, मेरे को पता है MC फ्लीट की आ जाती है। आई एम नॉट इवन किडिंग। MC फ्लीट में हम लोग यार